a four-leaf clover, good luck. Yeah, everything I do, yeah, I do it for fun. I'm one in a billion. I walk on the side of oblivion. I get so high, call it helium. Light up the sky, Hyperion. Must be a mystery, but we switch it up just like a chameleon. Drip a little trickery, so mysterious, just like a chameleon. L'amore della mia vita, l'amore è tutto. Ai, ai, ai. I turn a mood to a vibe, I turn it all up inside. I put the light in the sky. Watch me make a grown man cry. I'm one in a billion. I walk on the side of oblivion. I get so high, call it helium. Light up the sky, Hyperion. Must be a mystery, we switch it up just like a chameleon. Drip a little trickery, so mysterious, just like a chameleon. ये जो बर्ड है ये कई दिनों से मेरी खिड़की पर आ रही है। लगभग 1 महीने से मैं देख रहा हूँ ये आती है और यहीं बैठे रहती है। फिर शाम को ये कहीं पेड़ में चली जाती है, फिर सुबह नेक्स्ट यहीं आ जाती है। अब ये बर्ड की किस प्रजाति की है ये मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं बर्ड विशेषज्ञ तो हूँ नहीं, लेकिन जो भी है ये है बहुत ब्यूटीफुल। ये आती है और यहीं रहती है दिन भर, है बहुत प्यारी। ये रोज़ खिड़की में आती है और इसका कोई साथी भी नहीं है, अकेली ही आती है। तो जो बर्ड विशेषज्ञ हैं वो क्या बता सकते हैं इस चिड़िया का नाम क्या है? मुझे तो जानकारी नहीं है, क्योंकि मैं बर्ड विशेषज्ञ तो हूँ नहीं।
ये पूरी ग्रीन है, इसके माथे में लाल बिंदी टाइप का पैच है, आँखों के पास पीले पीले रंग की येलोइश फर हैं, बहुत सुंदर है। जो बर्ड वॉचर्स हैं, जो चिड़ियों के बारे में जिनका ज्ञान है, वो बताएं इस चिड़िया का नाम क्या है। मुझे तो नहीं पता। मैं बर्ड वॉचर तो हूँ, लेकिन बर्ड का विशेषज्ञ नहीं हूँ, क्योंकि दुनिया में कई प्रजातियाँ हैं, कई प्रजातियों की चिड़िया हैं। जो भी है बहुत सुंदर चिड़िया है।